गुड मॉर्निंग, हेलो गाइस। जो कि देख सकते हैं आज हम लोग आए हुए हैं सैमसंग का डीसी इन्वर्टर वॉशिंग मशीन फ्रंट लोडेड, जो कि काफ़ी कॉस्टली आने वाला है। जो कि इसमें कभी 5E का एरर कोड आता है। मशीन कभी कभी चलने में दिक्कत करता है। जो कि देख सकते हैं अभी इसमें एक बल्ब का भी आवाज़ आ रहा है, जो कि हम लोग खोल के इसको दिखा रहे हैं। क्योंकि इतना ज़्यादा आवाज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन कस्टमर का कहना है कि आवाज़ कर रहा है, चलने जब तक चलता है चलने दीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल पे बने रहें। जो कि देख सकते हैं मशीन वर्किंग कंडीशन